Good morning, dear students. I hope you all are fit and fine and enjoying the video classes. In the series of videos for the chapter 7, chapter control and coordination, this is fourth video. And in this video, we'll study about chemical communication in humans. We have already studied about neural communication in human beings, neural communication in plants, which is very limited in plants, then chemical communication in plants, means plant hormones. And today we will study about chemical communication in humans. Means simply I can say that we will study about human hormones here. And let us start. Chemical communication. Let us clarify about this first of all. Chemical communication means conveying information using chemical substances. Means chemical substances ke help se body mein informations ko convey karna, informations ko transfer karna. ये है केमिकल कम्युनिकेशन. मोर सिंपली वी कैन से दैट द कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन प्रोसेस व्हेन इट इज कैरिड आउट विद द हेल्प ऑफ सम स्पेसिफिक केमिकल्स रिलीज्ड इन आवर बॉडी, तो दिस इज कॉल्ड केमिकल कम्युनिकेशन. बट बिफोर गोइंग इन डिटेल ऑफ केमिकल कम्युनिकेशन, लेट अस डिस्कस अबाउट सम फंडामेंटल थिंग्स. पहले हम कुछ बेसिक चीज़ों के बारे में स्टडी करेंगे और हम आपको रिकनेक्ट करते हैं क्लास 9th के चैप्टर टिश्यू से. We have studied about tissues in class 9 and there we have studied about glands or glandular tissues. Tissues means this is association of a number of cells which are similar in function and similar in structure. Yani ki jin cells ki basic design aur unke function similar hote hain, unka aggregation ya unka jo एक कॉम्बिनेशन होता है, उनका जो ग्रुप होता है उसको हम क्या कहते हैं, उनको टिश्यूज कहते हैं. तो और टिश्यूज आर ऑफ डिफरेंट काइंड्स आई हैव स्टडीड इन क्लास 9. ये एपिथेलियल टिश्यूज दैट मेक आउटर लाइनिंग एंड इनर लाइनिंग ऑफ बॉडी ऑर्गन्स, देन मस्कुलर टिश्यूज कंट्रोल्स मूवमेंट, नर्वस टिश्यूज हेल्प इन कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन. तो हियर आवर कंसर्न इज विथ ग्लैंड्स आर ग्लैंडुलर एपिथेलियम. ग्लैंडुलर एपिथेलियम आर ग्लैंड्स. This is a category of epithelial tissues. Epithelial tissues की एक category होती है glandular epithelium, जिसको कि हम simple language में glands भी कहते हैं. तो glandular epithelium क्या है कि when epithelial tissues start secreting some essential liquid for the body, तो those epithelial tissues are called glands. तो यानी glands एपिथेलियल टिश्यूज का एक स्पेशल कैटेगरी है, एक स्पेशल टाइप है. जब एपिथेलियल टिश्यूज किसी बॉडी के लिए एसेंशियल लिक्विड का सेक्रेशन करते हैं तो ऐसे टिश्यूज को, ऐसे ग्लैंडुलर एपिथेलियम को हम क्या कहते हैं, ग्लैंड्स कहते हैं सीधे. यानी उसको हम एपिथेलियम को क्या कहते हैं, ग्लैंड्स कहते हैं. मीन्स ग्लैंडुलर एपिथेलियम्स आर ग्लैंड्स आर द स्पेशल कैटेगरी ऑफ एपिथेलियम विच सीक्रेट एसेंशियल लिक्विड्स फॉर बॉडी. So now there are three categories of glands. There are three types of glands: endocrine, exocrine, and mixed gland. Endocrine, there are two words in it: endo and crine. Endo means inside. Endo means inside, and crine means blood stream. Glands which give their secretion directly in blood stream. ऐसी glands जो कि अपना liquid release करती हैं कहाँ पर, हमारे blood stream में, यानी blood में. Those glands are called endocrine glands. And some of the examples of endocrine glands are pituitary, thyroid, adrenal. These are endocrine glands as these release their secretion into blood stream directly. Exocrine glands are the glands. Exo means outside, and crine means bloodstream. The glands which release, which give their secretion inside the bloodstream, outside the bloodstream,
those are called exocrine glands. दूसरा तरीका यह भी इनको डिफाइन करने का, एंडोक्राइन ग्लैंड्स आर कॉल्ड डक्टलेस ग्लैंड्स, इनको हम डक्टलेस ग्लैंड की कैटेगरी में रखते हैं. क्यों? बिकॉज देयर सेक्रेशन इज नॉट गिवन इन एनी स्पेसिफिक चैनल और स्पेसिफिक पाइपलाइन. एंडोक्राइन ग्लैंड्स दोज डू नॉट गिव देयर सेक्रेशंस इनटू पाइपलाइन और डक्ट, दैट्स व्हाई आल्सो कॉल्ड डक्टलेस ग्लैंड्स. एंड एक्सोक्राइन ग्लैंड्स दीज गिव देयर सेक्रेशन इनटू डक्ट इनटू अ पाइपलाइन, दोज आर कॉल्ड डक्ट ग्लैंड्स. मीन्स एंडोक्राइन ग्लैंड्स को डक्टलेस ग्लैंड भी कहते हैं क्योंकि अपना सेक्रेशन किसी डक्ट या पाइपलाइन में ना देकर के किसी चैनल में ना देकर सीधे सीधे ब्लड में रिलीज करती हैं, जबकि एक्सोक्राइन ग्लैंड्स होती हैं वो अपना सेक्रेशन किसी पाइपलाइन या किसी डक्ट में रिलीज करती हैं, इनको डक्ट ग्लैंड भी कहा जाता है. एज फॉर एग्जाम्पल सेलेब्री ग्लैंड, सेलेब्री ग्लैंड सीक्रेट सलाइवा प्रेजेंट इन आवर बक्कल कैविटी. ये हमारे बक्कल कैविटी यानी माउथ में प्रेजेंट होती है जो कि सलाइवा का सेक्रेशन करती है, और ये ग्लैंड जो सिक्रीशन देती है वो कहाँ रिलीज होता है? वो हमारे एलिमेंट्री कैनाल में रिलीज होता है. एलिमेंट्री कैनाल क्या है? एक तरह की पाइपलाइन ही तो है. म्यूकस ग्लैंड्स जो कि स्टमक में रिलीज होता है उसके इनर वॉल से म्यूकस का सिक्रीशन होता है, वो भी सिक्रीशन कहाँ होता है? स्टमक में होता है, एक तरह के पाइपलाइन में या चैम्बर में होता है. जबकि पिट्यूटरी थायराइड या एड्रेनल ये जो हारमोन्स रिलीज करती हैं इन हारमोन्स का सिक्रीशन कहाँ होता है? ब्लड में होता है. मिक्स ग्लैंड थर्ड कैटेगरी glands which give their secretion as endocrine and as well as exocrine, means these are the glands which function as endocrine gland as well as exocrine glands, those are called mixed gland. Their properties are mixed, yani ye aise glands hain jinki property kya hai, bilkul mixed property hai. Ye endocrine function bhi perform karti hain aur exocrine function bhi perform karti hain, means they give their secretion into blood stream as well as into pipeline or duct. And there are four main glands: liver, pancreas, ovary and testes. These four glands are mixed glands. Na to ye purely endocrine hai na to purely exocrine hai. Liver secretes bile, bile goes into our alimentary canal and this secretes hormones also. Pancreas secretes pancreatic juice which is digestive juice and it is dropped into एलिमेंट्री कैनाल एंड इट सीक्रेट्स इंसुलिन हार्मोन आल्सो दैट कंट्रोल्स ब्लड ग्लूकोज लेवल. ओवरी एंड टेस्टिस आल्सो दे रिलीज सेक्स हार्मोन्स रेस्पेक्टिवली इन फीमेल एंड मेल, फीमेल्स में ओवरी और मेल्स में टेस्टिस जो कि सेक्स हार्मोन रिलीज करते हैं वो ब्लड में रिलीज होता है, और इसके साथ साथ ये स्पर्म और ओवम और उससे रिलेटेड लिक्विड का फॉर्मेशन भी करते हैं जो कि एक पाइपलाइन में एक चैनल में रिलीज होता है. तो ये क्या है? ये मिक्स ग्लैंड. Endocrine system. Endocrine system refers to the a system or a setup of different endocrine glands, a group of different endocrine glands present in our body at different sites in our body. The total glands, total endocrine glands present in our body collectively form endocrine system. There are a number of glands in our body, but the main six glands about which we have to study in our syllabus in class 10, those are hypothalamus, pituitary, thyroid, parathyroid and adrenal, pancreas, testis and ovary. यानी मेन स्टडी हमारी जो सिलेबस में थी वो ये है, यानी सिलेबस में है वो है पिट्यूटरी, थायराइड, ओवरी, टेस्टिस, पैंक्रियास और एडिनल ग्लैंड की है. तो यहाँ पर हम जिन ग्लैंड्स की स्टडी करेंगे उसमें स्टडी करेंगे, एक दो एक्स्ट्रा हैं जैसे कि हाइपोथैलेमस, पिट्यूटरी, थायराइड, पैराथायराइड, पैंक्रियास, एड्रिनल, ओवरी और टेस्टिस, इन ग्लैंड्स की स्टडी हम करेंगे. और स्टडी में क्या है? वी विल स्टडी अबाउट मीन्स ग्लैंड्स वेयर देयर आर लोकेटेड, इनका लोकेशन कहाँ है, कौन सी ग्लैंड है, कहाँ पे लोकेटेड है, किस तरह का हार्मोन रिलीज करती है और फंक्शन क्या है. तो फर्स्ट ऑफ ऑल हाइपोथैलेमस, हाइपोथैलेमस ग्लैंड इज लोकेटेड एट द बेस ऑफ ब्रेन, ये ब्रेन के बेस पे प्रेजेंट होती है और
ये कैसा हार्मोन रिलीज करती है? स्टिमुलेटिंग हार्मोन्स, यानी अदर ग्लैंड्स के फंक्शनिंग को स्टिमुलेट करने वाला हार्मोन रिलीज करती है, साथ साथ पिट्यूटरी के फंक्शन को भी रेगुलेट करने का काम करती है। तो ये स्टिमुलेटिंग हार्मोन रिलीज करती है और इसका मेन फंक्शन क्या है? होमियोस्टैटिस एंड स्लीपिंग लाइक एक्टिविटी। होमियोस्टैटिस इज द प्रोसेस ऑफ क्रिएटिंग अ रिजम बैलेंस, मेकिंग अ बैलेंस बिटवीन इंटरनल इन्वायरमेंट ऑफ द बॉडी एंड एक्सटर्नल इन्वायरमेंट ऑफ द बॉडी। यानी कि आपका जो बाहर का इन्वायरमेंट है, जो फिजिकल इन्वायरमेंट है वो, और आपके बॉडी के अंदर का जो बायोलॉजिकल इन्वायरमेंट है, उसके बीच में एक रिलेशनशिप इस्टेब्लिश करना, एक बैलेंस बनाने का काम जो होता है वो क्या होता है? होम्योस्टैसिस। यानी कि एक्सटर्नल फैक्टर्स और इंटरनल फैक्टर्स बॉडी के, इन दोनों के बीच में एक बैलेंस बनाने का काम, एक कोरिलेशन इस्टेब्लिश करने का काम जो होता है वो क्या होता है? होम्योस्टैसिस। उसको होम्योस्टैसिस कहते हैं। एक तो ये होमियोस्टेसिस को मेंटेन करने का काम करती है ग्लैंड, दूसरा जो है स्लीप को कंट्रोल करती है, स्लीपिंग एक्टिविटीज को भी मेंटेन कर रेगुलेट करने का काम करती है। नेक्स्ट पिट्यूटरी ग्लैंड इज आल्सो कॉल्ड मास्टर ग्लैंड। इट इज लोकेटेड एट द बेस ऑफ ब्रेन। दिस इज कॉल्ड मास्टर ग्लैंड बिकॉज दिस कंट्रोल्स द फंक्शनिंग ऑफ ऑल अदर ग्लैंड्स। यानी बॉडी में जितने भी एंडोक्राइन ग्लैंड्स हैं, सारे एंडोक्राइन ग्लैंड्स का फंक्शन कहाँ से कंट्रोल होता है? पिट्यूटरी से कंट्रोल होता है। या तो ब्रेन कंट्रोल करता है या तो पिट्यूटरी कंट्रोल करती है। तो पिट्यूटरी ये दिस कंट्रोल्स द फंक्शनिंग ऑफ ऑल अदर एंडोक्राइन ग्लैंड्स, दैट्स व्हाई इट इज कॉल्ड मास्टर ग्लैंड। दिस इज लोकेटेड एट द बेस ऑफ ब्रेन एंड देयर आर टू मेन हार्मोन्स। वन इज द ग्रोथ हार्मोन, सोमैटोट्रॉपिक हार्मोन और ग्रोथ हार्मोन। दिस कंट्रोल्स ग्रोथ ऑफ इंडिविजुअल। And second is the stimulating hormone. Stimulating means these hormones, there are a series of hormones, there are a number of hormones in stimulating hormones which control the functioning of other glands. Yani adrenal ki functioning, thyroid ki functioning, parathyroid ki functioning, ovary ki functioning, testis ki functioning, in sabhi ki functioning kahan se control hoti hai? Pituitary hormone release karti hai stimulating hormones, aur wo stimulating hormones in glands ki functioning ko control karne ka kaam karte hain. थायराइड इट इज प्रेजेंट इन नेक रीजन ऑफ द बॉडी एंड इट सीक्रेट्स थायरॉक्सिन हार्मोन। एंड फंक्शन ऑफ थायरॉक्सिन हार्मोन इज मेटाबॉलिज्म, ब्रेन डेवलपमेंट, आयोडीन बैलेंस इन द बॉडी। मेटाबॉलिज्म इज द एक्टिविटी ऑफ biological synthesis and decomposition, means synthesis of biomolecules and decomposition of biomolecules takes place in our body. So a sum total of all synthetic and destructive or decompositional breakdown activities of biomolecules in the body, this is called metabolism. जैसे कि respiration क्या है? ये metabolism का part है। digestion metabolism का part है। तो हमारे body के metabolism को control ब्रेन डेवलपमेंट का काम करता है, ब्रेन डेवलपमेंट इसकी फंक्शनिंग है, और बॉडी में आयोडीन के बैलेंस को भी मेंटेन करता है। और आयोडीन का बैलेंस जब डिस्टर्ब होता है तो कौन सी डिजीज होती है? गोइटर डिजीज हो जाती है। तो डिजीज के बारे में अभी पढ़ेंगे, पहले हम हार्मोन्स और उनके फंक्शन के बारे में जान लेते हैं। तो आयोडीन बैलेंस, मेटाबॉलिज्म और ब्रेन डेवलपमेंट, ये थ्री मेन फंक्शंस हैं थायराइड के। पैराथायराइड ये भी नेक में प्रेजेंट होती है, पी साइड पी के सेप की ग्लैंड होती है और ये पैराथार्मोन रिलीज करती है और इसका मेन फंक्शन है बॉडी में कैल्शियम लेवल को मेंटेन करना। यानी कि कैल्शियम जो एक इम्पॉर्टेंट मिनरल है बॉडी के लिए, बोन्स के लिए एक इम्पॉर्टेंट मिनरल है, इस कैल्शियम के लेवल को नॉर्मल रखना, इसको मेंटेन करने का काम कौन करता है? पैराथायराइड ग्लैंड करती है। किसके थ्रू? पैराथार्मोन के थ्रू। अब आइए इसके डिजीज के बारे में भी जान लेते हैं। ग्रोथ हार्मोन, होम्योस्टैसिस और स्लीप अगर डिस्टर्ब होगी, यानी कि अगर स्टिमुलेटिंग हार्मोन रिलीज नहीं होते हैं तो बॉडी को होम्योस्टैसिस अफेक्ट होगा, स्लीप इररेगुलर हो सकता है। पिट्यूटरी ग्लैंड की फंक्शनिंग अगर एबनॉर्मल होगी, यानी अगर ग्रोथ हार्मोन प्रॉपरली रिलीज नहीं होंगे, यानी अगर मोर देन रिक्वायरमेंट ग्रोथ हार्मोन इज रिलीज, देन पर्सन अंडरगोज जाइगेंटिज्म, यानी फिर बॉडी की जो हाइट है, पर्सन की जो हाइट है, दैट बिकम्स एबनॉर्मल and it becomes excessive, very much than normal.
And if growth hormone is given out in a small amount than normal, less than normal, then dwarfism, यानी कि अगर ग्रोथ हार्मोन ज़्यादा रिलीज होगा तो जाइगेंटिज्म हो जाएगा, और अगर ग्रोथ हार्मोन कम रिलीज होगा तो ड्वार्फिज्म हो जाएगा, यानी व्यक्ति बौनेपन का शिकार हो जाएगा। और स्टिमुलेटिंग हार्मोन्स, अगर दीज आर अफेक्टेड, इफ देयर सेक्रेशन इज अफेक्टेड, देन फंक्शनिंग ऑफ ऑल अदर ग्लैंड इज अफेक्टेड, देयर फंक्शन बिकम्स एबनॉर्मल। थायरॉक्सिन हार्मोन, द मेन प्रॉब्लम रिलेटेड टू इट इज थायराइड प्रॉब्लम, दैट इज गोइटर प्रॉब्लम, एज वेल एज लो बीपी, डिस्टर्ब मेटाबॉलिज्म, इरिटेटिंग नेचर, वीकनेस, पेन इन लिम्स, दीज प्रॉब्लम्स मे अराइज ड्यू टू एबनॉर्मल फंक्शनिंग ऑफ थायराइड ग्लैंड, और ड्यू टू ए एबनॉर्मल सेक्रेशन ऑफ थायरॉक्सिन हार्मोन, एंड ड्यू टू इम्प्रॉपर सेक्रेशन ऑफ पैराथायरॉइड, कैल्शियम लेवल ऑफ बॉडी गेट्स डिस्टर्ब। नेक्स्ट एंडोक्राइन ग्लैंड है एड्रिनल। एड्रिनल ग्लैंड ये किडनी के ऊपर, किडनी के टॉप पर लोकेटेड होती है। फ्रॉम नेम इट इज क्लियर, एड एंड रेनल, रेनल फॉर किडनी एंड एड फॉर एडेड आर एसोसिएटेड आर अटैच्ड। एड्रिनल इज द ग्लैंड व्हिच इज एसोसिएटेड विद किडनी, व्हिच इज अटैच्ड टू द किडनी, यानी किडनी के टॉप पे होती है, वहीं से जुड़ी होती है। Found on kidney, it secretes adrenaline hormone. An adrenaline hormone has function to cope with, to counter with emergency situations. It controls emergency situations. How does it function? When we are in fear, when we are in anger, when we have to fight or flight, in this situation our body needs more energy to work, more energy to function, and so this adrenaline hormone is released at that time, and that increases the rate of respiration, heartbeat. The rate of respiration increases supply of oxygen, and with increasing supply of oxygen, more energy is produced. With increase of heartbeat rate, blood is pumped fast and oxygen is supplied to the body tissues quickly, fastly, and so more energy is produced, and so in that emergency situation we need more energy to function. In this way this energy requirement is maintained with the help of adrenaline hormone, and in this way person copes with deals with emergency situation. यानी एड्रिनल हार्मोन जो है वो किडनी के टॉप पे लोकेटेड होता है, और ये एड्रिनल ग्लैंड वो किडनी के टॉप पे लोकेट होता है और एड्रिनलिन हार्मोन का सेक्रेशन करता है। और एड्रिनलिन हार्मोन का फंक्शन है एक इंडिविजुअल को इमरजेंसी सिचुएशन से बाहर निकालना। तो एड्रिनलिन हार्मोन क्या करता है, ये रेस्पिरेटरी रेट और हार्ट बीट को इंक्रीज कर देता है, उसको बढ़ा देता है, जिसके रिजल्टिंग बॉडी में एनर्जी का प्रोडक्शन इम्प्रूव कर जाता है। बॉडी में एनर्जी का प्रोडक्शन सिंथेसिस ज़्यादा हो जाती है और बॉडी को ज़्यादा एनर्जी मिलती है, और ज़्यादा एनर्जी की रिजल्टिंग बॉडी हमारा फास्ट फंक्शन करता है, क्विक फंक्शनिंग करता है, और हम इमरजेंसी सिचुएशन से बाहर निकल जाते हैं। दिस इज कॉल्ड फाइट एंड फ्लाइट हार्मोन, बिकॉज दिस हार्मोन्स हेल्प अस टू डील विद द इमरजेंसी सिचुएशन। आइदर वी हैव टू फाइट और वी हैव टू फाइट, इन बोथ द कंडीशन, मीन्स फाइट और फ्लाइट, इन बोथ द सिचुएशंस वी नीड एनर्जी। यानी अगर हमको भागना है तेजी से तो भी हमको ज़्यादा एनर्जी चाहिए होगी, या फिर हमको अगर किसी से भिड़ना है, सिचुएशन को कंट्रोल करना है, उसे डील करना है, तब भी हमको ज़्यादा एनर्जी की रिक्वायरमेंट पड़ेगी। तो फाइट और फ्लाइट दोनों सिचुएशन में ये हेल्प करता है, इसलिए इसको फाइट और फ्लाइट हार्मोन एज वेल एज एमरजेंसी हार्मोन, दिस हार्मोन इज कॉल्ड एड्रेनालिन इज नोन बाय टू अदर नेम्स, एमरजेंसी हार्मोन है, फाइट और फ्लाइट हार्मोन। नेक्स्ट इज द टेस्टिस। टेस्टिस इज फाउंड बिलो एब्डोमेन इन स्क्रोटल सैक ऑफ द बॉडी, and it secretes testosterone that controls reproduction in males, in human beings. It controls, it regulates the formation of sperm, and it also controls the development of secondary sexual characters in males, as growth of hairs on faces, underarms, and deepening of voice,
These functions are controlled by testosterone. Ovary, this gland is found in females, found in abdominal region, and this secretes estrogen and progesterone, two hormones. And in which estrogen, this is responsible for, estrogen and progesterone both are responsible for growth of secondary sexual characters in females, development of reproductive organs in females, as well as formation of ovum. Ovum formation की process को control करता है. Means overall females में reproductive activities को control करने का काम ovary करती है और testis का function है males में reproductive functions को control करने का काम. Last है आपका pancreas. Pancreas कहाँ पे होता है ये? Abdomen में, abdomen region. कौन सा हार्मोन रिलीज करता है? इंसुलिन. दिस गिव्स आउट इंसुलिन हार्मोन एंड फंक्शन इज रेगुलेट ब्लड ग्लूकोज लेवल. ब्लड ग्लूकोज लेवल को भी कंट्रोल करने का काम कौन सा हार्मोन करता है? पैंक्रियास. पैंक्रियास, ओवरी एंड टेस्टिस, यू नो दैट इज आर द मिक्स ग्लैंड्स. तो दिस इज एंडोक्राइन फंक्शन ऑफ पैंक्रियास. वी आर डिस्कसिंग कि एंडोक्राइन फंक्शन ऑफ पैंक्रियास इज आइसोलेट्स ऑफ लैंगरहैंस इज ए पार्ट इज ए ग्रुप ऑफ सेल्स इन पैंक्रियास. लैंगरहैंस इज द नेम ऑफ साइंटिस्ट. आइसोलेट्स ऑफ लैंगरहैंस बीटा सेल्स दो सीक्रेट इंसुलिन हार्मोन एंड दिस इंसुलिन हार्मोन रेगुलेट्स ब्लड ग्लूकोज लेवल, नॉर्मलाइजेस ब्लड ग्लूकोज लेवल इन द बॉडी. एंड व्हेन द फंक्शनिंग ऑफ secretion of this insulin it becomes abnormal, then person undergoes diabetic condition. Diabetes जिस होती है लोगों को वो किसकी वजह से होती है? इंसुलिन के abnormal functioning की. When secretion of insulin goes below normal, then glucose level in blood rises and that causes diabetic situations. The last point of the chapter is target hormone. See, characteristic of hormone first we need to know before discussing this. Characteristics of hormone are, number one, that hormones are specific in their function. Means one hormone is associated with some specific function and that function only it will do. As function of insulin hormone is to regulate blood glucose level, then it will regulate only blood glucose level. Means hormones are specific in their function. As well as hormones are specific in their organ. हार्मोन्स जो होते हैं मीन्स एंडोक्राइन हार्मोन्स आर ह्यूमन हार्मोन्स दीज आर स्पेसिफिक इन देयर ऑर्गन्स आल्सो. ईच एंड एवरी पर्टिकुलर हार्मोन इट टारगेट्स सम पर्टिकुलर ऑर्गन्स इन द बॉडी. एज एडिनालिन हार्मोन इट टारगेट्स आवर रेस्पिरेटरी सिस्टम लंग्स एज वेल एज आवर हार्ट्स. यानी इसके टारगेट ऑर्गन क्या होते हैं? हार्ट और लंग्स. इट improves or controls or regulates the functioning of lung and heart during emergency situation. In the same way, insulin, it just associated with the blood tissue and where it regulates the glucose level. Means every hormone, every human hormone, it functions on a particular organ of the body, on some particular organs of the body. And the organs on which a specific hormone functions, those organs are called target organs. यानी कि हर एक हार्मोन बॉडी के कुछ स्पेसिफिक ऑर्गन्स के साथ फंक्शन करता है, बॉडी के कुछ स्पेसिफिक ऑर्गन पर ही वर्क करता है और उन ऑर्गन्स को क्या कहते हैं? टारगेट ऑर्गन कहते हैं. फीडबैक मैकेनिज्म. फीडबैक मैकेनिज्म इज अ बेसिक मैकेनिज्म ऑफ रिलीज ऑफ हार्मोन्स एंड देयर कंट्रोल. व्हेन देयर इज नीड ऑफ हार्मोन इन द बॉडी, दिस इज रियलाइज्ड बाय आवर ब्रेन. And then by brain, pituitary gland is stimulated and that secretes stimulating hormone for a particular gland. And as the requirement of hormone is noticed in the body, then the particular gland is stimulated, secretion begins, and by that time, when situations are controlled, when the
target has been achieved by the body. Then secretion of hormone decreases and finally stops. This is the feedback mechanism. Let us understand with the help of an example. Suppose you are in emergency situation. Your central nervous system has realized that the body is in emergency situation. That time it stimulates pituitary gland, and pituitary gland stimulates the adrenal gland, and adrenal gland secretes adrenaline hormone. Adrenaline hormone now stimulates or increases the respiratory rate as well as heartbeat. Now hormone is secreted, means secretion of hormone begins as emergency situation is noticed. But by the time gradually we come out from the emergency situation, and as we come out from emergency situation, gradually the secretion of hormone it is decreased and finally stopped. This is feedback mechanism. Means feedback mechanism is a basic mechanism of beginning of secretion of hormone and ending of secretion of hormones, and this is totally automated mechanism which is controlled by brain and pituitary of our body. और मेनली हम इसको अगर थोड़ा सिंपल लैंग्वेज में बात करें कि जब बॉडी में हार्मोन्स की रिक्वायरमेंट होती है तो हमारे सेंट्रल नर्वस सिस्टम और पिट्यूटरी के थ्रू उस ग्लैंड की फंक्शनिंग एक्टिवेट होती है, और जैसे जैसे फिर रिक्वायरमेंट उसकी ख़त्म होती जाती है, जैसे जैसे हम उस सिचुएशंस को डील करते हुए उसे बाहर निकलते जाते हैं, फिर हार्मोन्स की जो सिक्रेशन की अमाउंट है वो धीरे धीरे कम होती है, और फाइनली जब हम सिचुएशन से बाहर आते हैं तो हार्मोन्स का सिक्रेशन बंद हो जाता है. यही है फीडबैक मैकेनिज्म. दिस इज ए फंडामेंटल मैकेनिज्म ऑफ रेगुलेशन ऑफ सिक्रेशन ऑफ हार्मोन, इन विच द अमाउंट एंड टाइमिंग ऑफ सिक्रेशन ऑफ हार्मोन इज रेगुलेटेड. तो दिस मैकेनिज्म ऑफ रेगुलेशन ऑफ अमाउंट एंड टाइमिंग फॉर द सिक्रेशन ऑफ हार्मोन बाई पिट्यूटरी ग्लैंड एंड सेंट्रल नर्वस सिस्टम, दिस इज कॉल्ड फीडबैक मैकेनिज्म. दिस इज ऑल अबाउट द ह्यूमन हार्मोन्स अकॉर्डिंग टू द सिलेबस ऑफ क्लास 10. वॉच दिस वीडियो twice or thrice, then go through your text. Surely you will understand about the topic. And if you like it, if you find that this video is helpful to you, then like it, share it, subscribe the channel. Thank you. Have a nice day.